अब सांस लेना होगा और भी आसान। प्रस्तुत है DHC रेस्पिटेक्स कैप्सूल, श्वसन संबंधी समस्याओं के लिए बेस्ट उपाय। ब्रोंकाइल अस्थमा, एलर्जिक अस्थमा या फिर सूखी खांसी। DHC रेस्पिटेक्स कैप्सूल बनाए सांस लेना आसान। यह आयुर्वेदिक फॉर्मूला करता है चेस्ट की जकड़न को दूर, गले की जलन को शांत और सूजन को कम, टॉक्सिन्स को करे बाहर, चेस्ट को दे पूरा सपोर्ट और प्राकृतिक रूप से कफ दोष को संतुलित करे। ब्रीथ बेटर, लिव बेटर। DHC रेस्पिटेक्स कैप्सूल के साथ श्वसन संबंधी समस्याओं के लिए बेस्ट उपाय।